अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माशाल्लाह जी हुसन दी रानी शहजाद गोट फार्म ते माशाल्लाह गब्बन बकरी जनाब मौजूद है। माशाल्लाह 10 तो 15 दिन जनाब सूंड लेंदी है, बिल्कुल तैयार माशाल्लाह बकरी है, प्योर क्वालिटी दे विच माशाल्लाह 37 इंच जनाब दी हाइट है बकरी दी। माशाल्लाह फुल साइज दी बकरी है, माशाल्लाह कमाल दी चीज़ है जनाब। माशाल्लाह नस्ल आलू बिल्कुल ही माशाल्लाह प्योर चीज़ है जनाब, ओरिजिनल क्वालिटी दे विच माशाल्लाह प्योर मक्खी चीनी बकरी जनाब मौजूद है। जिस दोस्त नूं चाहिए रबता नंबर स्क्रीन ते चलता भी है। बाकी माशाल्लाह चीज़ तुहानूं तसल्ली नाल चेक करा देने। जिहड़ा दोस्त आके खरीदना चाहे आके भी खरीद सकता है। तहसील हासिलपुर, जिला बहावलपुर, हैड सलाम दरिया सतलुज ते साडी रिहाइश है। माशाल्लाह बकरी जनाब शहजाद गौर फार्म ते अवेलेबल है। बाकी जनाब माशाल्लाह कलर पशम माशाल्लाह चेक करो जनाब, माशाल्लाह बड़ा ही कमाल दा माशाल्लाह पशम जनाब चेक करो माशाल्लाह। और वड्डे पेट दे विच माशाल्लाह वड्डी बकरी माशाल्लाह फुल साइज दी। फेस चेक करो माशाल्लाह जनाब, वाइट आँख दे विच और माशाल्लाह बड़ा प्यारा फेस है जनाब, बड़ा ही प्यारा माशाल्लाह कमाल दा फेस है। और इंशाल्लाह रेट बिल्कुल ही मुनासिब फाइनल जे माशाल्लाह ऑफर जी देवनी है। चीज़ माशाल्लाह चेक करो, बड़ी कमाल दी चीज़ है। मुँह जनाब जवान है माशाल्लाह, दूसरे सूए दे विच माशाल्लाह चेक करो, ठीक है। चीज़ माशाल्लाह प्यारी है जनाब। और हवाना माशाल्लाह चेक करो जनाब, माशाल्लाह वड्डे हवाने दे विच माशाल्लाह 10 तो 15 दिन सुन लेनी है। दारा फुल पाई खलोती है, सुवन बिल्कुल तैयार खलोती है, चेक करो माशाल्लाह। और इंशाल्लाह जनाब बहुत ज़्यादा दूध देवन वाली इंशाल्लाह बकरी साबित हो सी इंशाल्लाह अल्लाह दे हुक्म नाल। बड़ी कमाल दे जनाब प्योर चीज़ा जनाब बड़ी मुश्किल नाल मिलदी हैं। बाकी माशाल्लाह चीज़ चेक करो, रेट इंशाल्लाह तुहानूं फाइनल ये प्यार मुहब्बत दस दे। जो दोस्त खरीदना चाहे जनाब रेट इहदा वैसे कराओ 1,20,000 है। फाइनल जो दोस्त खरीदना चाहे फाइनल डिमांड है 80,000 है, बिना बहस 80,000 जनाब रेट है। थोड़ी घड़ी इंशाल्लाह गुंजाइश हो फोन तक कर दी है। बाकी जनाब रबता नंबर स्क्रीन पर चलता पे, जिस दोस्त ने चाहिए खरीद सकते हैं। कार्गो की सहूलत आल पाकिस्तान अवेलेबल है जनाब।